हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi 13C एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर के साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो सबसे पहले मोबाइल फ़ोन में आपका एक फाइल का ऐप है, इसे ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे सबसे ऊपर आपको सिस्टम ऐप लिखा है ना, इसे सिलेक्ट करना है। इस पेज में आप नीचे आएंगे तो आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको स्टोरेज का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है। ये पेज आएगा, इसे ओके करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा ये 0 हो जाता है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है, स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो ध्यान रखिएगा, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए इन सभी तरीकों को आपको यूज करना है, इससे आपके मोबाइल फोन के स्पीकर के साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसके कारण आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है।